नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। और इस वीडियो में हम जेएसएससी की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है हिंदी टंकन नियम स्टेनोग्राफर के पद के लिए, जो इसमें योग्यता जो है 12वीं मांगा गया है। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। दोस्तों, जो अधिसूचना जो नोटिफिकेशन है उसके अंदर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने कंप्यूटर ज्ञानम कंप्यूटर में हिंदी टंकन अर्हता धारक पद हेतु संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 आयोजित करने के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया है। नोटिफिकेशन के अंतर्गत निम्न वर्गीय लिपिक स्टेनोग्राफर की रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति के लिए भारत के नागरिकों को इंटरमीडिएट स्तर के एग्जाम के लिए कंप्यूटर ज्ञान एवं कंप्यूटर हिंदी में टंकन अर्हता पद धारक हेतु ऑनलाइन आवेदन दिनांक 20/5/2022 दिनांक 20/5/2022 से लेकर 19/6/2022 की मध्य रात्रि तक जो है आवेदन लिया जाएगा। और आवेदन दोस्तों JSSC.nic.in के वेबसाइट पर जो है आवेदन किया जा सकता है। JSSC.nic.in के अंदर जो है आप आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थी विवरणिका में अंकित अर्हता के अनुसार एवं शैक्षणिक योग्यता तथा निर्धारित आयु सीमा के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। आवेदन पत्र वेबसाइट www.jssc.nic.in पर लॉगिन करके समर्पित किया जा सकता है। दिनांक 22/6/2022 की मध्य रात्रि तक परीक्षा शुल्क भुगतान तथा फोटो हस्ताक्षर अपलोड कर आवेदन पत्र का प्रिंट आउट लेने के लिए 25/6/2022 की मध्य रात्रि तक लिंक उपलब्ध रहेगा। तो दोस्तों, आप 22 जून तक जो है इसका अप्लाई कर सकते हैं। 22 जून 2022 तक जो है इसका अंतिम तिथि है अप्लाई करने के लिए। और दोस्तों, इसके लिए जो है सुधार करने के लिए फॉर्म का सुधार करने के लिए 26/6/2022 से लेकर 30/6/2022 तक जो है सुधार करने का भी मौका दिया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप हिंदी स्टेनोग्राफी का कोर्स किए हुए हैं और हिंदी टाइपिंग का कोर्स किए हुए हैं तो इस फॉर्म को भर सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं। धन्यवाद।